मोबाइल के बाद ज़ुकाम ही एक ऐसी बीमारी है जो आपके हाथों को हमेशा बिज़ी रखती है। तो आज सर्दी ज़ुकाम के लिए कुछ बनाते हैं, जो आपकी इम्यूनिटी को भी बूस्ट करेगा। यहाँ हमने एक बर्तन में पानी में कूटा हुआ अदरक और हल्दी डाल के, पुदीने के साथ दालचीनी और काली मिर्च डाल के इसे 3 से 4 मिनट तक उबाल लिया है। फिर हमने ब्लैक पेपर और अजवाइन डाल के इसे उबलने देना है। फिर काला नमक और सेंधा नमक डाल के इसे तब तक उबालेंगे जब तक कि इसका पानी आधा नहीं हो जाता। अब एक कप में पहले हम लेमन स्क्वीज़ करके ड्रिंक डाल देंगे और उसमें 1 चम्मच शहद मिला के इसे गरमा-गरम सर्व कर लेंगे।